हेलो दोस्तों, राम राम। मेरा चैनल में आपका स्वागत है। यह देखिए सुबह सुबह का वीडियो दोस्तों, बहुत मस्त लगता है देखने में। सुबह का 7 बज रहा है दोस्तों। और ये देखिए छोटा सा गांव, और ये पहाड़ देखिए दोस्तों, कितना मस्त लग रहा है दोस्तों देखने में। ये उड़ीसा का है वीडियो। थोड़ा लाइक सब्सक्राइब करें दोस्तों, थोड़ा सपोर्ट करें दोस्तों। राम राम।